आप नाभा मंडी तो एक बड़ी वड्डी कला दिखाउणी है। आ मेरे हाथ तुसीं देख सकदे हो एक आम जी लक्कड़ है, जिहनूं आपां राह सिट दईए कोई नहीं चकदा वी इहने अगले कहणा इहदा आम जी लक्कड़ पई है इहनूं की करना। उस तों बाद उहनूं अपनी हत्थ दे नाल आ रूप दे देना, आ तुसीं देख सकदे हो ते इहदे च किन्ना फर्क है। इहदे वास्ते आपां नूं कोई डिग्री की लोड़ नहीं, ये सिर्फ तुहाडी जो बजुर्गों की कला है इसे च मिलिया होया पीढ़ी दर पीढ़ी वो कला इत्थे कम आउणी है। तो ये तुसीं देख सकदे वी इहदा और इहदा रूप दा किन्ना, ये हुण हत्थ च फड़ी हत्थ चों छड्डण नूं जी नहीं करदा। तो इसे कला दे धणी नाल अज्ज आपां तुहानूं मिलाउण जा रहे हाँ। बई सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल भाई जी। हाँ भाई जी, की नाम है जी अपना? मेरा नाम रणजीत सिंह है जी। अच्छा जी, कित्थों बिलोंग करदे हो जी? असीं जी कातरों तों, सिरपुर कातरों। कातरों तों जी। ये जिहड़ी तुहाडे कोले कला है ये तुसीं किवें सिखी है? ये जी मैं आपदे फादर साहब तों सिखी। अच्छा जी। हाँ जी। तो मतलब किन्ना चिर हो गया तुहानूं ये कला करदिआं? मैनूं हो गए जी 10 साल हो गए। 10 साल हो गए। हाँ जी। ते इहदे च मतलब किन्ने चिर च तुसीं सिख गए, सीखने को किन्ना चिर लग जाता? इहनूं सीखने ही लग ही जाते जी, मैं तो जो ही पढ़ के हटिया उदों दा ही कम करदा डैडी साहब फादर साहब तों सीखिआ जी सारा कम। मतलब हौली हौली? हाँ जी हाँ, हौली हौली। तो ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਹੱਥ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਨਰ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ? ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੇ? ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾ ਗਈ ਹੱਥ 'ਚ ਉਹ ਸਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਸਹੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਨੌਕਰੀਆਂ ਤਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਨੌਕਰੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਲਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਮੁੱਲ ਪੈਂਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਕਲਾ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੈਂਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਇਹਦੇ ਕਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਵਿਰਸਾ ਵੀ ਸਾਂਭੀ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਿਰਸਾ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਸੰਭਾਲਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਇਹ ਵਿਰਸੇ ਨੂੰ ਨਾ ਸਾਂਭਣ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਇਹ ਅਲੋਪ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਆਹ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਮਾੜਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ। ਇਹ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਜੀ ਆਪਾਂ ਆਪ ਆਪਦੇ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੀ ਮਤਲਬ ਆਈਡੀਆ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣ ਆਹ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੋਰ ਆ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੋਈ? ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਜਿਹਾ ਸੈਂਪਲ ਲੱਗ ਗਏ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਮੱਸੀਆਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਜੀ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਆ ਗਈ। ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ ਦੋਸਤੋ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਡਿਜ਼ਾਈਨਿੰਗ ਵਾਲਾ ਕੋਰਸ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਉਹ ਗੱਲ ਹੈ, ਬਾਈ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਈਡੀਆ ਆਉਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਉਹਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਕਲਾ ਨੂੰ ਉਹ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਨੂੰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਇੱਕ ਲੱਕੜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਅਤੇ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ। ਅਤੇ ਬਾਈ ਜੀ, ਇਹਦੀ ਜੇ ਕੀਮਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ? ਕੀਮਤ ਇਹ ਜੀ 100 ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਅੱਛਾ, 100 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 5-7 ਹਜ਼ਾਰ ਤੱਕ, ਜਿੰਨੇ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਮਤਲਬ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਵਧੀਆ ਤੋਂ ਵਧੀਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵਧੀਆ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼। ਮਤਲਬ ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗੁੜ ਪਾਓਗੇ ਉਨਾ ਹੀ ਮਿੱਠਾ ਹੋ ਜੂ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਉਨਾ ਮਿੱਠਾ ਹੋ ਜੂ। ਮਤਲਬ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਰੁਪਈਏ ਲਾਓਗੇ ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਕਲਾ ਇਸ ਮਤਲਬ ਸੋਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੜ ਕੇ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਆਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬਲੈਕ ਕਲਰ 'ਚ, ਆਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹਾ ਬਰਾਊਨ 'ਚ ਨੇ, ਇਹ ਕੋਈ ਪਾਲਿਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹ ਲੱਕੜੀ ਹੈ? ਇਹ ਪਾਲਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਰੀ ਜਾਵਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੀ, ਆਹ ਪਾਲਿਸ਼। ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਪਿੱਤਲ ਚਮਕਾਉਂਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿਛਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਭਾਂਡੇ ਕਲੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਪਿੱਤਲ ਕਲੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਉਵੇਂ ਜੀ ਜੀ ਇਹ ਬਸ ਆ ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਤਲ ਤੋਂ ਕਾਲਸ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ 'ਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਬਾਕੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ। ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਕਲਰ 'ਚ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਕਲਰ ਦਾ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਫਰਕ ਹੈ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਪਾਲਿਸ਼ ਹੋਊਗੀ ਜੀ, ਇਹਨੇ ਇਹਦੇ ਵਰਗਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਪਿੱਤਲ ਤੋਂ ਕਾਲਸ ਚੱਕੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਤਲ ਦੀ ਕਾਲਸ ਹੈਗੀ ਉਹ ਸੋਟੀ 'ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਕਾਰਨ ਜੀ ਸੋਟੀ ਕਾਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਅਲੱਗ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਲਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਸੋਟੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਲੋਗੋ ਨੇ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੀ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 10 ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਲੋਗੋ ਨੇ ਜੀ। 10 ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ? ਹਾਂਜੀ। ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਨੇ ਉਹ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਹਿਰਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਜੀ ਹਿਰਨ ਵਾਲੀ ਸੋਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਰੱਖਿਆ ਤੁਸੀਂ? ਮਾਂਡ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਇਹ 1000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਹੈ ਜੀ। 1000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਹੈ ਜੀ, 1000। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਹਿਰਨ ਵਾਲੇ, ਕਾਫੀ ਹੈਵੀ ਆ ਇਹ ਲੋਗੋ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਆਹ ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਹੈ ਜੀ? ਕਿਹਦਾ ਜੀ? ਇਹ 500 ਰੁਪਏ ਜੀ, 800 ਰੁਪਏ। ਇਹ ਵੀ ਪਿੱਤਲ ਹੀ ਆ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਪਿੱਤਲ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰਾ। ਇਹ ਪਿੱਤਲ ਆ ਦੋਸਤੋ, ਇਹਦਾ 500 ਰੁਪੀਸ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦਿਖਾਓ ਸਾਨੂੰ, 800 ਰੁਪਏ ਨਵਾਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੈ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਹੈ ਇਹ 800 ਰੁਪਈਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਆਹ ਆਮ ਸਿੰਪਲ ਸੋਟੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ
अलग तरह का डिजाइन है, तुम देख सकते हो। यदा की प्राइज है वीर जी? ये जी तैयार करके 500 रुपए दी है जी। अच्छा जी, तैयार करनी बिच पित्तल लगना जी। अच्छा, मैं पित्तल लगे हुए ना, ये बाकी है जी। हाँ जी, यहाँ बैंत दी है ना? हाँ जी, हाँ ये बैंत है जी। ठीक है, अजकल तो मैं लगता नवे मुंडिया ज्यादातर पता भी नहीं होना बैंत और बांस से फर्क नहीं, पता ही नहीं है जी कि बैंत की होंगे। हाँ देख लो मुंडे, जो बैंत होंगे ना ये लचक बहुत होंगी है। देख लो ये बैंत है, ये पहला ज़्यादा सोटियाँ वरत्या जाता सी बैंत। अजक नवी गुडिया नवे पटोले आ गए, स्टील लोहा आ गया, ये होंगे जी बांस। बाकी तो सारे दर्शकों को पता ही है, चलो असं माड़ा जहा इनफॉर्मेशन दे दें जिनी क सूँ पता है। ठीक है जी, आ बांस ते आ बैंत फर्क तुसी आप देख लो। आ देख लो आ बैंस, आ मेरे इधर वाले हाथ च बांस है ते वह परले हाथ च आ वाली छोटी है बैंत दी है। ये लचकीलापन होंगे इहदे च बहुत ज़्यादा। ठीक है, तो आ एक हाथी वाला लोगो दिखाओ जी। आ जिहड़ा जी हाथी वाला लोगो है जी, देखो लोगो काफ़ी हैवी ने, नहीं है भी ये सिंपल जी काम है, वधिया ठोस च बने होंदे जी, ठोस ने पूरे हैवी। अच्छा ये ये जी गल करिए, प्राइज है जी? ये है जी 800 रुपए की। 800 रुपए की, ठीक है। तो हूँ आ जाओ मित्रों, तुम दिखाइए भी घोड़े वाला लोगो जिहड़ा आम मशहूर है, यदा की प्राइज है जी? ये 1500 रुपए की। ये 1500 रुपए की है जी, 1500। तो दोस्तों बाई गल्लां बातां च पता लग्या भी बाई कले खुंडे नहीं तैयार करता, बाई तो होर भी कला छुपाई बैठा। बाई कहिंदा भी मेरे कोलों पुराने जिवें अपने तुसीं देखे होणगे हवेलियां नूं गेट नहीं लगे होंदे पित्तल दे, पित्तल दी उत्ते कला करी हुंदी आ, कुंडे कंडे जे विच पित्तल दी उत्ते बाइंडिंग करी हुंदी आ। वो बाई कहिंदा असीं पित्तल दे गेट भी तैयार करदे आ, मतलब पित्तल दी कला करदे आ, उहदे ते लक्कड़ दे गेट हुंदे ने, उत्ते पित्तल दी जिहड़ी उहदी डिजाइनिंग आ पित्तल दी हुंदी आ, वह भी तैयार करदे ने। बाई हुणी किसी ने शौंकी आ मतलब अपनी हवेली नूं जां पुराने थे मतलब घर नूं लवाउणे हुंदे ने, और बाई गड्डिया नूं भी मॉडिफाई कर दिंदे ने, मतलब कहण दा भाव भी आम एक लक्कड़ दे गड्डे दे उत्ते भी तुसीं देखिया होणा पहलां पित्तल की कला करी हुंदी सी, वो बाई कहिंदा असीं गड्डिया नूं भी पूरा तैयार कर दिंदे आ। ते खुरलियां जे कोई घोड़े दीआं खुरलियां नूं पित्तल की उत्ते मीनाकारी करवाउणा चाहुंदा तां बाई हुणी वह भी कर दिंदे ने। हर प्रकार की फैसिलिटी बाई जी उहनां कोल अवेलेबल है। बाई जी हुण अपना नंबर, अच्छा एक गल होर दसो, जे कोई तुहाडे तों मंगाउणा चाहे कितें दूर दुराडे या कोई अदर स्टेट वाला या बाहर या कोई है अवेलेबिलिटी? हाँ जी हाँ, कुरीयर हो जाते। अच्छा कुरीयर हो जाता? हाँ जी हाँ। ठीक है बाई जी, हुणी कुरीयर के चार्जिस ते जिहड़ी चीज़ तुसीं मंगाउणी है उहदे जिहड़े चार्जिस ने उह बाई जी दे अकाउंट च पा दिओ, ते बाई जी हुणी तुहाडे दित्ते हुए एड्रैस ते सारा समान पहुँचा देणगे, है ना जी? हाँ जी हाँ। ते बाई जी अपना कॉन्टैक्ट नंबर दस दिओ, पिंड भी दस दिओ, जिला दस दिओ, कई बार कोई तुहाडे लोकल नेड़े बंदा बैठा हुंदा पता नहीं हुंदा। पिंड मेरा जी कातरों, पिंड कातरों जी, जिला संगरूर है जी। अच्छा शहर किहड़ा पैंदा नेड़े? शहर जी शेरपुर पैंदा जी। शेरपुर दे नेड़े है जी कातरों पिंड। हाँ जी ठीक है जी। ते अपना कॉन्टैक्ट नंबर दसो जी। 9814-2625। 9814-2625। 825। हाँ इस नंबर से बाई जी होना तुम गल करो तो जो भी तुम्हें चाहिए है। अच्छा बाई यार सा अपना आ रही गया सब तो जोड़ा यार अपने विरसे की शान आ दिखा भुल गए से असी, ये तो हाथ च फड़िया बंदा पूरा सरदार टाइप बंदा लगता, बंदे का दुगना रोह बोलता, जिमें मान लो भी आप चंकी घोड़ी फड़ी हो बंद की दुगना रोह बन जाता, चंकी ग्डी थले हो हथ च बंदे यह जहाँ कुंडा फड़िया हो तो बंदे का रोह भी दुगना हो जाता। ये सब तो वधिया जिहड़ा सानू लग्या ये कुंडा बाई दे कोल, सब तो महंगा भी है बाई जी तुहाडे कोल, ये सब तो महंगी आइटम है जी बाई जी उहनां कोल, ये तुसीं करो गौर नाल चैक। ते बाई जी की प्राइज है जी इहदा? ये 7000 रुपए का जी। ये 7000 रुपये की हैवी है, ये नहीं है भी थो भी खोखली जी लक्कड़ लगी हुई है, पूरा निग्गर है, इहनूं पित्तल भी मोटा लग्या भाई। हाँ पित्तल भी हैवी है, मतलब हरेक काम च हैवी लग्गा, सारी इहदी प्योर पित्तल च आ गई जी। ये प्योर पित्तल है जी सारा ही। हाँ जी हाँ, मतलब हैवी है पूरा पक्का काम है बाई का। हाँ जी हाँ, प्योर पित्तल च आ जाता जी सारा। ये तुम हम देख सकते हो भी जे कोई लैन का चाह बन तो बाई जी उन्हें संपर्क करो। तो ठीक है वीर जी, धन्यवाद जी बहुत बहुत। ओके।